अस्सलाम वालेकुम संगत, क्या हाल है? ठीक हो? खैर खैरियत है संगत। आज दा साडा नयूं व्लॉग है। साए खड़े से चाली वाली पुल दे ते देखो फाड़ नाल पई है ते भाई गंदम शंदम कटेंदे वदन ते साडी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक फॉलो शेयर लाजम करे सो, क्योंकि असा बहु मेहनत करेंदे से व्लॉग बनेंदे से उसका एडिटिंग करेंदे से वगैरह ते ए वीडियो को तो लाइक लाजम कर छोड़ो, क्योंकि लाइक नाल साड़ी दिल दे हौसला अफजाई वध पैंदी है। देखो लाला जी ए गंदम कटेंदे पैन लोग, रात ता बारिश आई है, शब बरात है ते इधर देखो ए माशाल्लाह माशाल्लाह देखो ए चाली वाली पुल है ते इतना रात दे बारिश है वल